अस्सलाम वालेकुम साजी, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। हाँ जी, की होया अज? गर्मी बड़ी है, गर्मी बहुत ही सारी हो गई है। हवा चलती थी नाल, लेकिन फिर भी गर्मी बड़ी महसूस नहीं है। और साजी चलें जी, देखें इनकी आज की वीडियो और दिखाते हैं आपको इनका माल। फ्रीजियन ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन बछड़ियाँ। उस्ताद जी, उस्ताद ले जी, ये है जी ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन बछड़ी। और ये भाई का नंबर नीचे चल रहा होगा, आप लोग लेने के लिए इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और सारी क्या है, ये दोंदी हो गई है, खीरी है अभी हैं? सारी की मांग रहे हो? 85,000। खीरी बच्ची है, जरा उधर तोड़ रहा जरा। 85,000 मांग रहे हैं जी इसका। आप लोग बताएं कितने की होनी चाहिए ये? साजिद कि नहीं, धुंधी है खीरी है? खीरी है। कितने महीने की है? 12 महीने की। 12 महीने की। बहुत नस्ल वाली पैसे कितने दे दोगे? 80,000 मंगने हैं जी। दे तो कितने नहीं दोगे? 80,000 दे। 80,000 दी। साढ़े बंदे वास्ते कितने दी हो जाएगी? मैंने चंगी लगे ले जाएगी। अच्छा, दिखा दिखा दिखा। दो दिन दंदियां मूंज भाजी अलग बच्ची ले जी, कितने की होनी चाहिए ये? 80,000 कह रहे हैं। आप लोग जिसने लेनी हो वो कांटेक्ट कर सकते हैं इनसे, नंबर इनका नीचे चल रहा है। और लेके ज़रूर बताइएगा ताकि पता लगे कि इन लोगों से कुछ बाय भी किया आप लोगों ने और ये लोग भी खुश हों। है की है एदा साजी की मांगते हो? 45,000। ते ए लाल एदा की 55,000। इसका जी 45, एदा 45, एदा 55। इसका 45,000 मांग रहे हैं, इसका 55,000 मांग रहे हैं। एदा की मांग रहे हो? इसका हाँ जी, ये एक ही है दोनों। 75,000 जोड़ी। 75,000 जोड़ी का। एदा एदा की मांग रहे हो साथ? देख गई यानी सही। चलें जी, ये है इन लोगों का सारा माल। और सब लोग कहते हैं जी शॉर्ट वीडियो क्यों बना रहे हैं? शॉर्ट वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि जी हर बुध को आता हूँ, लेकिन गर्मी इतनी होती है, इतनी ज़्यादा देर नहीं यहाँ पे रह जाता, तो इसलिए शॉर्ट वीडियोस बना के तो उसके बाद फिर आप लोगों से शेयर कर देते हैं जल्दी जल्दी। तो इंशाल्लाह ताला बकरा ईद का जैसे ही सीज़न शुरू होगा तो इंशाल्लाह आप लोगों को लॉन्ग वीडियोस मिलेंगी। अस्सलाम वालेकुम। भाजी क्या है?